नस्ली बरादरी की वजारत और नेशनल इमरजेंसी मैनेजमेंट एजेंसी ने वीडियोज की सीरीज को बनाने के लिए मिलकर काम किया है ताकि हमारी बरादरियों को मालूम हो कि मुख्तलिफ आफात और हंगामी हालात की तैयारी करने के लिए क्या करना है और जब इनसे वास्ता पड़े तो इनसे कैसे निबटना है हंगामी हालात किसी भी वक्त कहीं भी पेश आ सकते हैं इनमें जल्जले सैलाब तूफान सुनामी आग और आतिश फशानी सरगर्मी शामिल है जब कोई हंगामी सूरत हाल पैदा होती है तो सिविल डिफेंस या इमरजेंसी सर्विसेज उन लोगों की मदद करने में मसरूफ होंगी जिन्हें उनकी सबसे ज्यादा जरूरत है लिहाजा ये जरूरी है कि आपके पास अपनी और अपने खानदान की देखभाल करने का मंसूबा हो इस वीडियो में बताया गया है कि एक आतिश फशानी सरगर्मी के दौरान क्या किया जाए ऑटे अरो न्यूजीलैंड रिंग ऑफ फायर पर वाक़ है जो बहरल काहल के इर्द गिर्द आतिश की इंतहाई सरगर्मियों का एक इलाका है न्यूजीलैंड में फाल आतिश मुकामात हैं। फशा ऑकलैंड, वाइकेटो, बे ऑफ प्लेंटी, हॉकीज़ बे चाराकी और नॉर्दर्न मनावटू के इलाकों को आतिश सरगर्मी से सबसे ज्यादा खतरा है आतिश फशानी सरगर्मी में राख गिरना पत्थर गिरना गर्म गैसें और आतिश चट्टाने बहता हुआ लावा और बड़े पैमाने पर कीचड़ का बहाव शामिल हो सकता है आतिश फशानी सरगर्मी से पहले मालूम करें कि आया आपका इलाका खतरे की जिद में है आउटी अरो न्यूजीलैंड में सिविल डिफेंस इमरजेंसी मैनेजमेंट के 16 ग्रुप हैं। ये जानने के लिए उनसे मशवरा करें कि वो आपको आपके इलाके में आतिश फशा फटने के बारे में कैसे मतनबे करेंगे अगर आप आतिश फशा की राख गिरने के खतरे से दो चार हैं तो अपने हंगामी सामान में मुंदरजा जेल शामिल करें तस्दीक शुदा डिस्पोजेबल पी टू या एन मास्क चश्मे इलेक्ट्रॉनिक्स को राख से महफूज रखने के लिए प्लास्टिक रैप या प्लास्टिक शीट सफाई का सामान एयर डस्टर झाड़ू बेलचा और एक वैक्यूम क्लीनर जिसके हमरा स्पेयर बैग्स और फिल्टर्स हों और राख से छुटकारा पाने के लिए हेवी ड्यूटी प्लास्टिक के थैले राख गिरने से पहले ड्राइविंग या पैदल चलने से गरेज करें और अगर मुमकिन हो तो घर जाएं। पालतू जानवरों को अंदर ले आए मवेशियों को बंद पनाह गाहों में मुंतकिल करें और इस बात को यकीनी बनाएं कि जानवरों को इजाफी चारे और पीने के साफ पानी तक रसाई हासिल है तमाम खिड़कियों और दरवाजों को बंद कर लें और हीट पंप बंद कर दें ताकि आतिश फशा की राख के दाखिले को महदूद किया जा सके और घर में आने जाने के लिए सिर्फ एक रास्ता इस्तेमाल करें जिसकी दहलीज पर गीले तो रखें ताकि वहाँ से राख घर के अंदर ना आ सके हसास इलेक्ट्रॉनिक आलात को ढांपें और उस वक्त तक कवर ना हटाएं जब तक कि अंदरूनी माहौल मुकम्मल तौर पर राख से पाक ना हो जाए गाड़ियों मशीनरी और स्पा पूल्स को भी ढांपना याद रखें ताकि उन्हें राख से होने वाले नुकसान से बचाया जा सके क्योंकि राख धाती सतहों को खराब कर सकती है और विंड स्क्रीन और पेंट वर्क पर खराशें डाल सकती हैं ड्रेन पाइपों डाउन पाइपों को बंद होने से रोकने के लिए उन्हें छत के गटर से मुनते कर दें अगर आप बारिश का पानी जमा करने का निज़ाम इस्तेमाल करते हैं तो टैंक को मुनते कर दें राख गिरने के दौरान घर के अंदर रहें आतिश फशा की राख सेहत के लिए खतरनाक है खासतौर पर अगर आपको सांस लेने में दुश्वारी हो जैसे दमा या ब्रॉनकाइटिस और पालतू जानवरों को घर के अंदर रखना याद रखें जब राख गिर रही हो तो अपनी छत से राख साफ करने की कोशिश ना करें या जब सड़क पर राख हो तो गाड़ी ना चलाएं अमूमी तौर पर आपको राख के साथ गैर जरूरी वास्ते से उस वक्त तक गरेज करना चाहिए जब तक ये बैठ ना जाए लेकिन अगर आपने बाहर जाना हो तो हिफाजती लिबास पहने आखिरी बात कॉन्टेक्ट लेंस के बजाय ऐनक पहने क्योंकि फंसी हुई राख आपकी आंखों को खरोच सकती है आतिश फशाक की सरगर्मी के बाद अपने मुकामी सिविल डिफेंस इमरजेंसी मैनेजमेंट ग्रुप मुकामी हकाम और हंगामी खिदमत की जानिब से दिए गए सरकारी मशवरे पर अमल करें डिपार्टमेंट ऑफ कंजर्वेशन चौंग नारोहोई रू या टारानाकी के लिए मशवरा फ्राहम करेगा बच्चों को घर के अंदर रखें और उन्हें राख में खेलने से रोकें। और जानवरों को उस वक्त तक घर के अंदर रखें जब तक राख साफ ना हो जाए या धुल ना जाए अगर पालतू जानवर बाहर जाएं, तो उन्हें घर के अंदर वापस आने से पहले ब्रश करें अगर आपने इनखिला किया है तो उस वक्त तक घर वापस ना जाएं जब तक आपको बताया ना जाए कि ये महफूज है किसी भी हंगामी सूरत हाल के बाद सिविल डिफेंस और हंगामी खिदमत का मशवरा सुने और ऐसा कुछ ना करें जिससे आपकी हिफाजत को खतरा लाहक होने का खदशा हो या आपकी इमलाक को मजदूर नुकसान पहुँचने का इम्कान हो अगर हो सके तो अपने पड़ोसियों को चेक करना और दूसरों की मदद करना याद रखें खास तौर पर वो लोग जिन्हें इजाफी मदद की जरूरत हो सकती है अपनी इंश्योरेंस का बाकायदगी ऐसी जायजा लेना यकीनी बनाए आपके घर और सामान के लिए इंश्योरेंस कवर होना जरूरी है ताकि आपको किसी आफत में नुकसान पहुंचने की सूरत में आपको अपनी जिंदगी मामूल पर वापस लाने में मदद मिल सके आपके पास इंश्योरेंस ना होने की सूरत में हालात को मामूल पर लाने में ज्यादा वक्त लगेगा और इस दौरान आप और आपके घर आने के लिए मजीद मुश्किल पैदा हो सकती है अगर आपके घर को नुकसान पहुँचा है तो जितनी जल्दी मुमकिन हो अपनी इंश्योरेंस कंपनी से ऐसी करें अगर आप किराएदार हैं तो अपने मालिक मकान और अपने सामान की इंश्योरेंस कंपनी से रहा करें हंगामी हालात की तैयारी और उनसे निपटने के बारे में मज़ीद मालूम के लिए डब्ल्यू पर जाएं। याद रखें अगर आपको हंगामी सूरत हाल में सरकारी खिदमत से रता करने की जरूरत हो और जुबान के सिलसिले में मदद की जरूरत हो तो आप एक मुतरज़िम की दरख्वास्त कर सकते हैं